पाणीपाग को नहीं वर्तमान समय आसूची किछि बड़ अपडेट। राज्य में लघुचाप प्रभाव में लगी रही भीषण वर्षा। उत्तरता सहित उत्तर पश्चिम और आभ्यंतरीण जिला गुड़िक देखा मिली भीषण वर्षा। प्रबल वर्षा वज्रपात सहित पवनर झटका अधिक रही। एने आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर अलर्ट जारी कर किंतु यार भितर आसुची बड़ सूचना। पुणी आसुची आउ एक लघुचाप। यह प्रभाव में आसंता 14 पुणी विस्तृत वर्षा होगा जाउछि। तेबे लघुचापटी परवर्ती समय किभଳି रूप नेबो एवं एहार प्रभाव ओडिशा उपर किभଳି रहबो जाउछि ता सहित आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर जारी कर सूचना मुताबक आसंता 24 घंटा मध्य केउं सब जिला गुड़िक प्रबल वर्षा वज्रपात को नहीं अलर्ट जारी कर संपूर्ण रिपोर्ट कौन रही चलते देखा। किंतु ता आगु आपण माने वीडियो को लाइक करनियंतु ता सहित चैनल रे नोथिला चैनल को सब्सक्राइब करी बेल आइकन को ऑन करंतु एवं आपण मानकर केउ जिल्ला वर्तमान समय पाग किबळे रहिछि आपनक एरिया रे हमको निहाती तळे कमेंट कर जणांतु। राज्य में किछि दिन हेबो केतेक जिल्ला रे लागि रहिछि लगण वर्षा। गत 2 दिन हेबो किछि जिल्ला रे पागरे सुधर आस्थिया बेले आसुछि आउ एक लघुचाप। आगामी 2 दिन मध्य लघुचाप झारखंड एवं छत्तीसगढ़ दे धीरे धीरे पश्चिम उत्तर पश्चिम आड़ को गति करिबार संभावना रहिछि। यह प्रभाव में 14 तारिख पुणी वर्षार विस्तृति वृद्धि पाइब बोली आंचलिक पाणीपाग केन्द्र पक्षर पूर्वानुमान करपटे आगामी 7 दिन पाणीपागर स्थिति पूर्वानुमान कर प्रेस रिलीज जारी करिछि आंचलिक पाणीपाग केन्द्र। संध्या मध्याह्न समय राज्यर अनेक स्थल में प्रबल वर्षा घड़घड़ी सहित कालबैशाखी होबार संभावना रही। तेणु विभिन्न जिला को समय सतर्क रहा परामर्श देछि पाणीपाग केन्द्र। आसंता काली अर्थात जुलाई 10 तारिख किसी जिला को येलो वार्निंग जारी कर सतर्क करिछि पाणीपाग केन्द्र। यह जिला गुड़िक हेउछि मयूरभंज केन्दुझर सुंदरगढ़ झारसुगुड़ा बरगढ़ संबलपुर बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा कटक जगतसिंहपुर देवगढ़ अनुगुल ढेंकानाल पुरी खोर्धा नयागढ़ गजपति और गंजाम यही सब जिला गुड़िक गोटी किंबा 2 स्थान में प्रबल वर्षा घड़घड़ी सह झटका पवन जहाँकि 30 ରୁ 40 किमी घंटा प्रति रहिबार संभावना रही। अन्यपटे जुलाई 11 तारिख किसी जिला को येलो वार्निंग जारी करिछि पाणीपाग केन्द्र। बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा कटक जगतसिंहपुर सुंदरगढ़ झारसुगुड़ा बरगढ़ संबलपुर देवगढ़ अनुगुल ढेंकानाल केन्दुझर मयूरभंज पुरी खोर्धा नयागढ़ गंजाम और गजपति भली जिला गुड़िक सतर्क रहिबाक परामर्श दिया। मध्याह्न बा संध्या समय यह जिला गुड़िकर गोटे किंबा 2 स्थान में घड़घड़ी सह झटका पवन जहाँकि 30 ରୁ 40 किमी घंटा प्रति रहिबा नै पूर्वानुमान करिछि आंचलिक पाणीपाग केन्द्र। परवर्ती समय अर्थात आसंता 12 और 13 तारिख किसी जिला गुड़िक येलो वार्निंग जारी कर बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा कटक जगतसिंहपुर सुंदरगढ़ झारसुगुड़ा बरगढ़ संबलपुर देवगढ़ अनुगुल ढेंकानाल मयूरभंज पुरी खोर्धा नयागढ़ गंजाम और गजपति भली जिला को सतर्क रहिबाक परामर्श दिया। यही सब जिला गुड़िकर गोटे किंबा 2 स्थान में हालुका वर्षा होगा सहित झटका पवन जहाँकि 30 ରୁ 40 किमी प्रति घंटा होबार संभावना रही। यह सहित आसंता 20 तारिख पर पुणी एक लघुचाप सृष्टि होबार संभावना रही। यह परवर्ती समय किसी शक्तिशाली रूप नहीं पारे एक सिवियर साइक्लोनिक स्टॉर्म रे परिणत हो पारे जहाँकि जीएफएस एआई मॉडल पूर्वानुमान कर दर्शाଉଛି। किंतु यह नहीं वर्तमान समय कौन सूचना नहीं। परवर्ती समय संपूर्ण विवरणी आसीपर।